इंडिया में मिलने वाली 3 सबसे सस्ती सुपर बाइक्स जिन्हें आप बड़े ही आसानी से खरीद सकते हो। नंबर 3 पे है कावासाकी की निंजा G900। इस बाइक में आपको 948 सीसी का 4 सिलेंडर इंजन देखने को मिलता है, जिसका एक शोरूम कीमत शुरू होता है लगभग 9,10,000 रूपए से। नंबर 2 पे है कावासाकी निंजा G800। इस बाइक में 800 सीसी का 4 सिलेंडर इंजन दिया गया है, जो कि आपको सिर्फ 5 से 6 लाख के अंदर ही देखने को मिल जाएगी। नंबर 1 पे आती है यामाहा की R15 वर्जन 4। ये बाइक आपको बिल्कुल एक सुपर बाइक वाली फील देगी, जिसका एक शोरूम प्राइस शुरू होता है सिर्फ 1,80,000 रूपए से।